हेलो हाय फ्रेंड नमस्कार मैं आपको स्वागत करछि मो यूट्यूब चैनल रिंकू लाइफस्टाइल यूट्यूब चैनल रे आफ्टर 2 मंथ 2 मास पर पुणी मु वीडियो बनिया को जाउछि। सो ए 2 मास रे यूट्यूब किछि वीडियो मु पकेबा नथली केवल दुर्गा पूजा टाइम रे गोटे शॉर्ट्स अपलोड कर देथिली। सो वीडियो अपलोड करि पार नथली कहीं मोर एग्जाम भी थिला आउ किछि इश्यूज भी थिला जेहेतु मु किछि वीडियो ही पकेबा नथली। वीडियो करिया को जाउछि पुणी माने बहुत दिन है वीडियो करना ही ना माने टे प्रॉब्लम होउची कहिया पई सॉरी समस्त को जे 2 मास लागी छी वीडियो ही पकेबा नथली। सो आज है शुक्रवार टाइम तो मु एबे कॉलेज रो आसी जस्ट बसथिली मु कहली बसछि तो एमती वीडियो स्टार्ट कर देबे आज। सो वीडियोटा आपण आज संडे रे ब्लॉग में निश्चय आजो। सो सांग माने जाइजनी माने मार्केटिंग करिया पई आसले मैं रोषे करूँ शायद आसीगले आम आज कौन रोषे करूँ देखी 2 मास पर हो तो देखिए कौन रोषे फोषे हो देखी वीडियो कंटिन्यू करूँ देखा तो एमती कहली से मार्केटिंग करते जाइए जस्ट पहुँचले टाइम आसी तो माने बहुत लेट हो सारे मुझे कॉलेज रू फेरिकी मार्केटिंग करते जाइए आसिक वीडियो करी से पहुँच सारे से रोषे भी स्टार्ट कर सारे देखो आज आम कौन रोषे हो लाइन में नहीं आज पावर कट हो मोबाइल चार्ज नहीं देखा जाऊ माने केते जाऊँ आम वीडियो देखा जाऊ कौन हो देखो तो आप देखिपे आमर रोषे स्टार्ट हो सारी आज आमर सब तो रोषे करती जेहेतु आमर फेमस आमर रोषेया पवित्र भाई आज आमर हूँ कौन चिली चिकेन तो आज हूँ चिली चिकेन कहीं दिन पर वीडियो हो तो कहले सांग मैंने आज चल चिली चिकेन करिया चल कर जेहेतु आज शुक्रवार थिला तो आज किस तो माने नॉनवेज करार थिला कहले जे आज करदे चिली चिकेन मैंने केवे आमर रोषे भी है ना सी कहला जे मु रोषे करदे मु रोषे जानती चिली चिकेन आगुरी तो केवे करी ना सी कहला हो ट्राई करूँ आम यूट्यूब देखिकी हो देखिए शिखी तो भल से पूरा सियोर चलो देखिए कौन हो टेस्ट केमती आप वीडियो पूरा जोड़ी रुहतु आए जाए आम मैंने वीडियो टी लाइक करना गोटे लेखा लाइक आ गोटे शेयर सब्सक्राइब कमेंट निश्चय कर दिंतु ये भल भल वीडियो देखापी तो चलते आप देखा चिकेन कौन आप देखुल आमर रोषे चलती आमर कॉर्नफ्लोर टे सर्ट पड़गला कहले आगे जाकि 10 टका नहीं मुझे दुकान को आने सांग छुआ आसला कटक रू तार कौन कम थी ये चलते आम ए 2 जन जाऊँ कॉर्नफ्लोर आने तो ये तुम कॉर्नफ्लावर नहीं आस सारी जेहतु टे कॉर्नफ्लावर ठीक ठाक अच्छी ना ये सब ठीक ठाक अच्छी कॉर्नफ्लावर तो टे मैग्नेट कॉर्नफ्लावर सॉरी प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा गलत हो रहा है मेरे चिकेन छड़ा हो खिया भी चलती मुझे जानली के चिली चिली के रही जना नहीं रही तो ना आम गोटे सांग छुआटे आमर आसने चिकेन छाणीदेवे देखिए सब खाईदेव और सुशांत कॉलेज जाइए आसी ना सी आसने आसो तू कॉलेज बा तोर बा मार्केटिंग करते कंप्यूटर क्लास जाइलु कॉलेज जाइनु हो छणा छुणी चलती तो देखा जाऊ टेस्ट कौ भाया कर मिस्टर पवित्र Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
ସେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆମର ଚିଲି ଚିକେନ୍ କରା ସରି ସାରିଛି। ସେ ଏବେ ଆମର ପାମ୍ପଡ଼ ଛଣା ଯାଉଛି ମାନେ ତାୱାରେ। ସେ କଢ଼ାରେ ଚିଲି ଚିକେନ୍ ଥିଲା ସେଥିପାଇଁ ତାୱାରେ ତେଲ ପକେଇକି ଆମେ ଏଇଟାରେ ପାମ୍ପଡ଼ ଛାଣିଦେଲୁ। ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲାଣି ଆଉ କିଛି କରିହେବନି। ମୋବାଇଲରେ ଚାର୍ଜ ବହୁତ ହି କମ୍ ଅଛି ୟାର, ଦେଖାଯାଉ କ'ଣ ହେଉଛି। ଏବେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆମର ସବୁ କିଛି ରେଡ଼ି ହେଇସାରିଛି। ଆମର ବଢ଼ାବୁଢ଼ି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇସାରିଛି। ପବିତ୍ର ବାଢ଼ୁଛି ଆମର ଚିଲି ଚିକେନ୍, ଡାଲି, ପାମ୍ପଡ଼। ଭୋକ ବି ବହୁତ ଜୋର ଲାଗିଲାଣି। ଲାଇନ୍ ଆଜି ବାଲେଶ୍ୱରରେ ଯେଉଁମାନେ ଥିବେ ସେମାନେ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ଶୁକ୍ରବାର ଦିନ ପୁରା ପାୱାର କଟ୍ ଥିଲା ସକାଳୁ 9ଟାରୁ। ମୁଁ ଚାର୍ଜ ତ ଖାଇସାରିବା ପରେ ମୁଁ ଆଉ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ବି ବନେଇ ପାରିନଥିଲି କାରଣ ଲାଇନ୍ ହିଁ ନଥିଲା, ମୋବାଇଲରେ ଚାର୍ଜ ନଥିଲା। ଖାଇସାରିଲା ପରେ ତାପରେ ମୁଁ ଶୋଇପଡ଼ିଲି, ଲାଇନ୍ ନଥିଲା ତ ମୋବାଇଲ ପୁରା 5% ଚାର୍ଜ ଥିଲା। ତାପରେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଆମେ ବୁଲିବାକୁ ଗଲୁ। ତାପରେ ମୋବାଇଲ ଚାର୍ଜ ନଥିଲା ତ ରୁମ୍ରେ ଚାର୍ଜ ବସେଇ ଦେଇକି ଆମେ ବୁଲିବା ପାଇଁ ପଳେଇଲୁ। ଭିଡ଼ିଓ କିଛି ବି କରିପାରିଲିନି। ହଉ ଛାଡ଼, ଏବେ ତ ରାତି ହେଇସାରିଲାଣି। ଏବେ ଟାଇମ୍ 10:30 ପାର ହେଲାଣି। ଭିଡ଼ିଓ ଏଡ଼ିଟ୍ କରିବାର ଅଛି, ପକାଇବାର ଅଛି। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଥିବ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନିଶ୍ଚୟ କରିବ। ପୁଣି ଦେଖ ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ, ସେଥିପାଇଁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତୁ। ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଫ୍ରେଶ୍ ଦମଦାର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖା ହେବ।